एसएससी सीजीएल का आप टाइपिंग कम समय में स्पीड को ज़्यादा करना चाहते हैं तो एक ऐसा वेबसाइट है जो कि बिल्कुल फ्री है। उस पर आप जाकर आप कम समय में स्पीड को ज़्यादा कर सकते हैं और उस वेबसाइट का नाम है pktyping.com। ठीक है, तो इसमें आप क्या कीजिएगा, जाकर इस वेबसाइट पे आप क्या कर सकते हैं, फ्री में टाइपिंग कर सकते हैं। देख सकते हैं यही वेबसाइट है जो कि pktyping.com। इस वेबसाइट पे आ जाइएगा। आप यहाँ आकर आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड को इसमें क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, या आप फ्री में करना चाहते हैं तो डेमो टाइपिंग टेस्ट वाले ऑप्शन पे इस पे आपको क्लिक कर लेना है और आप यहाँ से बिल्कुल फ्री में आप यहाँ से टाइपिंग कर सकते हैं। देख सकते हैं एसएससी सीजीएल टेस्ट 2-1 ऐसे है। इसमें आप क्या कर सकते हैं, एमपी हाई कोर्ट है, बिल्कुल फ्री में इसमें आप कर सकते हैं। ठीक है, और इस अगर आप नीचे आते हैं तो इनका परचेज भी आप कर सकते हैं। देखिए परचेज आप नहीं कीजिएगा क्योंकि आप एक ऐसा टेलीग्राम ग्रुप है, उस ग्रुप में आप ज्वाइन कर जाते हैं तो उसमें क्या होगा कि आपको फ्री में आप इसका जो परचेज किया हुआ जो है आप फ्री में आप टाइपिंग कर सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इस वेबसाइट पे आइएगा और आप यहाँ से डेमो टाइपिंग टेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप बिल्कुल फ्री में आप टाइपिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरह से है, आप इसमें परचेज भी कर सकते हैं। तो जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं 30 दिन के लिए 350 है और आप 60 दिन के लिए 550 रुपया है। तो आपको परचेज करने का कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, आप परचेज वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो इस पे आप क्लिक कीजिएगा तो इस पे आपका क्यूआर कोड आ जाएगा। ठीक है, पीके टाइपिंग सेंटर का। इस पे आप जैसे ही आप क्या कीजिएगा, पेमेंट कीजिएगा। पेमेंट करने के बाद आपका आईडी एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट होने के बाद आप लॉगिन करके कर सकते हैं। लेकिन आपको तो फ्री में करना है। अगर आप मेरा सब्सक्राइबर और मेरा व्यूअर्स है तो आप फ्री में आप कर सकते हैं। तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिएगा, उसमें लिंक आएगा, उस पर क्लिक करके आप टाइपिंग फ्री में कर सकते हैं। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।